हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं आर ऑटोमोबाइल और मैं आपका दोस्त आज राम टिके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारे मोपेड गाड़ियों में जो क्लच होता है, उस क्लच में अगर कुछ साउंड आ रहा है अलग से, या हमारे गाड़ी में पिकअप का प्रॉब्लम है और ये किन कारणों से होता है, आज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊँगा। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के जो हमारा पिकअप का प्रॉब्लम है ये किन कारणों से आता है मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जब आप क्लच ओपन करते हैं तो आप देखिएगा कि आपके जो क्लच है ऑयल से लीकेज तो नहीं है कहीं से। अगर आपकी गाड़ी का जो ऑयल से लेते हैं, अगर वो लीकेज रहे कहीं से भी, तो भी हमारे गाड़ी में पिकअप की प्रॉब्लम आती है फ्रेंड्स। दूसरा है हमारे जो वेटर बॉडी होती है, अगर वो कट जाए अंदर से या उसमें लाइनिंग आ जाए तो भी हम अगर उसमें न्यू रोलर डाल के चलाते हैं तो कुछ दिन के लिए तो ठीक रहता है, लेकिन बाद में फिर से वो प्रॉब्लम करने लगता है और बाद में फिर से पिकअप प्रॉब्लम आती है। ठीक है फ्रेंड्स, और साथ में जो हमारा रोलर होता है, रोलर ख़राब होने से भी या डैमेज होने से भी हमारे गाड़ी में पिकअप की प्रॉब्लम आती है। साथ में जो अलग से साउंड आता है फ्रेंड्स हमारे गाड़ी में, वो होता है हमारे वेटर बॉडी में जो बूस्ट लगता है, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको हिला के। अगर उस बूस्ट में चाला जाए या प्ले ज़्यादा रहे तो भी हमारे गाड़ी में अलग से साउंड आती है। और साथ में हम जो क्लच का काम करते हैं फिर भी हमारे गाड़ी में पिकअप नहीं पकड़ता, वो इस कारण से भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, साथ में यू क्लिप भी चेक कीजिएगा। आपका अगर यू क्लिप ख़राब है या डैमेज या टूटी है तो भी हमारे गाड़ी में अलग से कुछ साउंड आती रहेंगी। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए ये है यू क्लिप, इसको भी प्रॉपर चेक कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, रोलर, वेटर बॉडी, हमारा बूस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, और जो होता है हमारा ऑयल से लीकेज होगा अगर, तो उसको चेंज कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और जो हमारा बेल्ट होता है, अगर हमारा बेल्ट में प्रॉब्लम रहे या उसमें लाइनिंग आ जाए, आप उसको एक बार मोड़ के देख लीजिएगा। अगर उसमें लाइनिंग आ जाए तो आप उसको भी चेंज कर दीजिएगा। और उसके बाद आता है फ्रेंड्स हमारा जो क्लच शू आता है, क्लच शू अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम रहे या घिसा ज़्यादा रहे तो भी प्रॉब्लम आता है। अगर उस क्लच शू के ऊपर जो नट रहता है, नट अगर ढीला हो जाए तो भी हमारे गाड़ी में कुछ अलग से साउंड आती है। ठीक है फ्रेंड्स, और साथ में हमारा जो क्लच का कटोरा होता है उसमें भी प्रॉब्लम रहने तो सब प्रॉब्लम आती है।